हलो फ्रेंड्स रहा से गुजरते हुए कई बार एक आमरवक्ष पर नजर पड़ती थी बहुत ही हरा भरा घना पेट था लेकिन इस वर्ष देखा वो आमरवक्ष सूख गया था उस सूखे आमरवक्ष को देखकर कुछ पंक्तिया मैंने लिखी है अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीज़ेगा और कमेंट करके बताईएगा कि आपको मेरी लिखे ये पंक्तिया कैसे लगी तो उस आमरवक्ष को देखकर मुझे लगा कि ना जाने कितने पंच इसके फल फूल खाकर अपनी भूप मिटाई होगी तोते मैना कबुतर गोरया और बगुलों ने इसकी डालियों पर प्यार की पींगे बढ़ाई होगी जाने कितने चमगादर और गिलहरियों ने इसके मीठे फल चखे होंगे शायद वानरों की टोली ने भी इस डाल से उस डाल धमा चोकडी मचाई होगी चील कवों ने भी इसकी उंची डाल पर घरोंदे बनाए होंगे अपने चूजों को इसकी फुनगियों से पहली बार दुनिया दिखाई होगी कोयल ने किसी डाल पर बैठ अपनी मीठी कुक सुनाई होगी जाने कितने पशों ने इसकी छाओं में पनाह ली होगी छोटे छोटे कीट कोने इसकी पत्यों के नीचे आसरा ढूंडा होगा आंधी तूफानों में इसने जाने कितनों को सहारा दिया होगा इसकी ओट में छुपकर किसी ने सरदिया काटी होगी बारिश में इसकी जड़ों ने मिट्टी को बहजाने से रोका होगा वह भी वासंती पयार में भोरों के गुंजन सुनसुन फूलों से बोराया होगा जेट में मीठे फोलों से लद खुद पर ही हरशाया होगा राहगिरों ने लालच में उस पर पत्थर भी बरसाया होगा पर नन्हे हाथों से जब बच्चे चुनते फल उन्हें देख देख मुस्काया होगा पर अब अपनी जीवन यात्रा पूरी कर उसे जाना होगा जाने कितनी खटी मीठी यादे उसने संजोया होगा सदय परुपकारी जीवन जीआ उसामर वरक्षने जाते जाते भी शायद बोला वह जलाओ लक्डी दे कर जाना होगा धन्यवार फ्रेंट्स और अब तक अगर आप ने हमारे चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिये अब मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई कविता के साथ तब तक आप सबस्त रहिए मस्त रहिए नमस्कार